तो देखिए भाई लोग, मैं अब आज को डिस्प्ले पर गम कैसे लगाता है वो आपको मैं सिखाने जा रहा हूँ। अगर आप लोग ऐसे गम लगाते हैं तो बार बार कस्टमर की परेशान नहीं होगा डिस्प्ले उखड़ने का। पहले आपको डिस्प्ले अच्छे से ऊपर लेना है, उसके बाद और कॉर्नर में डिस्प्ले गम थोड़ा थोड़ा सा डालना है। और जैसे मैंने आपको ये वीडियो में दिखाया था, उसके बाद नीचे थोड़ा ही डालना है। और अगर थोड़ा ज़्यादा होगा तो ऑटो टच का प्रॉब्लम आएगा, थोड़ा डालने से कुछ भी नहीं होगा। और उसके बाद आपका डिस्प्ले सा फिटिंग करने आएगा। डिस्प्ले फेरा था वो आपको कस्टमर को समझ भी नहीं आएगा, उससे करेगा तो आपका डिस्प्ले